अभिषेक जी, आपको कोई याद कर रहा है, प्लीज अपना फोन उठा लीजिए। अभिषेक जी। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? बढ़िया, सब मज़े में ना। तो चलिए आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अभिषेक नाम की रिंगटोन के बारे में। और मेरा नाम है कुणाल और आप देख रहे हैं रिंग फॉर यू चैनल। और चलिए अभी बात कर लेते हैं आपको रिंगटोन के बारे में। और इस चैनल पर आपको रिंगटोन से रिलेटेड वीडियो मिलती हैं। तो चलिए अभी हम अभिषेक नाम की रिंगटोन के बारे में बात कर ले रहे हैं। तो जिस तरह से आप अभिषेक नाम की रिंगटोन चाहते तो कई तरह की रिंगटोन होती हैं। जैसे किसी गाने के साथ में रिंगटोन होती है अभिषेक नाम की, या फिर किसी भजन के साथ, या फिर किसी ट्यून के साथ में, या फिर अभिषेक प्लीज़ फ़ोन उठाइए, या फिर अभिषेक आपका कॉल आ रहा है, अभिषेक आपका किसी ने याद किया है, अभिषेक आपको कोई कॉल कर रहा है। तो इस तरह से आपको बहुत सारी एक से एक बेहतरीन रिंगटोन देखने को मिलेंगी अभिषेक नाम की, जिनको आप अपने मोबाइल में इजीली लगा सकते हो और लोगों को इम्प्रेस कर सकते हैं। जैसे आपका कॉल आएगा तो आपका मोबाइल आपका नाम बोलेगा, अभिषेक का कॉल आया है, अभिषेक आपको किसी ने दिल से याद किया है, अभिषेक आपको कोई याद कर रहा है। तो इस प्रकार से काफ़ी अच्छे रिंगटोन मिल जाएंगे अभिषेक नाम से। तो इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें प्रोसेस बाय प्रोसेस बताई जाएंगी। तो एक काम कर लीजिए, इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि मेहनत बहुत लगती है वीडियो बनाने में। चलिए स्टार्ट करते हैं सारी प्रोसेस को। तो चलिए दोस्तों, अभी ज़्यादा समय नहीं लेते हुए हम आपको सारी चीज़ें बताते हैं कि आपको अभिषेक नाम की रिंगटोन को डाउनलोड कैसे करना है। तो उसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद में आपको यहाँ पे टच करके ये न्यू टैब पर टच कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको सर्च कर देना है FDMR। इसको सर्च करने के बाद में आपको गो टच कर देना है। गो पर जाने के बाद में आपको कई सारे यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएंगे, लेकिन आपको ये वेबसाइट में पहले में ये नीचे सर्च का ऑप्शन दिख रहा है ना, सर्च रिंगटोन, इस पर टच कर देना। जैसे टच करेंगे ना तो आपको यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन मिल जाएगा आपकी रिंगटोन को। ठीक है, अब आपको यहाँ सीधा क्या लिखना है, आपका नाम है अभिषेक, तो आपको अभिषेक लिख देना है। ठीक है, अभिषेक लिखने के बाद आपको सर्च कर देना, तो आपको अभिषेक नाम की रिंगटोन आ जाएंगी बहुत सारी। अब आपको अभिषेक नाम की रिंगटोन को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर टच कर देना पड़ेगा। जैसे टच करेंगे, ठीक है, तो आपकी यहाँ पर रिंगटोन इस तरह से आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, ये अगला पेज खुल जाएगा। ठीक है, अब ये गिल्स पे जाने के बाद आपको ये डाउनलोड पर टच कर देना, आपकी रिंगटोन प्ले हो जाएगी। अभिषेक जी, आपको कोई याद कर रहा है, प्लीज अपना। तो देख सकते हो दोस्तों, ये अभिषेक नाम की रिंगटोन प्ले हो गई, मैंने डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड करने के लिए आपको ये तीन बिंदी पर टच करना है, ये स्पीकर के बगल में, और आपको डाउनलोड पर टच कर देना, आपकी रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी। बस इसको आप अपने मोबाइल में लगाइए और लोगों को इम्प्रेस करिए। तो बाकी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। जिन लोगों का नाम अभिषेक है उनके पास शेयर कर दीजिए इस वीडियो का लिंक। तो बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।